सर मैं फुटबॉल खेल रहा था और क्या हुआ था कि मैं इस पैर पे खड़े होकर घूम कर इस पैर से मारने की कोशिश किया बॉल को। तब से ये यहाँ इस रीजन पे बहुत ज़्यादा दर्द दे रहा है। और जब भी मैं मान लीजिए चल रहा होता हूँ या बैठ रहा होता हूँ दौड़ता हूँ तो बहुत ज़्यादा पेन करता है ये। इवन जैसे जैसे सीढ़ी वगैरह चढ़ रहा हूँ मैं या उतर रहा हूँ तो बहुत ज़्यादा दर्द करता है सर। बिल्कुल चुभन वाली दर्द होती है सर। ठीक है, यहाँ दर्द है? जी सर। एग्जैक्टली यहीं है? जी। ठीक, ढीला छोड़ दीजिए। जी। अब देखिए मूव करके। पहले से तो काफ़ी ठीक लग रहा है सर और इतनी चुभन भी नहीं हो रही है।